हेलो वेलकम बैक दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल इलेक्ट्रो टेक्निकल एमपी में। तो दोस्तों, आप जो ये रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन देख रहे हैं उससे दबाएं और उसके बगल में आपको बेल आइकन का बटन मिलेगा, उससे ज़रूर दबाएं ताकि मेरी हर लेटेस्ट वीडियो आपको मिलती रहे। और मेरे चैनल पर आप विज़िट करके आप पूरे इलेक्ट्रिक व्हीकल से रिलेटेड पूरे वीडियो देख सकते हैं। और जो ये वीडियो का ऑप्शन देख रहे हैं उससे क्लिक करके मेरे पूरे वीडियोज़ आपको मिल जाएंगे। हेलो दोस्तों, ये मेरा पार्सल आ गया है, ट्रांसपोर्ट अभी मैं रिसीव करने आया हूँ। दोस्तों देख पा रहे हैं ये पूरी किटें हैं, ये पूरे मेरे 5 नग आए हैं। तो अभी इसको ले जाएंगे अपनी कार से दोस्तों। तो एक तो सपना दिया। हेलो वेलकम बैक दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे YouTube चैनल इलेक्ट्रो टेक्निकल एमपी। तो दोस्तों, आज हम करने वाले हैं जीके की किट की अनबॉक्सिंग। तो ये है 36 वॉट 250 वॉट की किट। तो दोस्तों, ये है बाइसाइकिल किट। अगर आप बाइसाइकिल आप बनाने में इंटरेस्टेड है तो मेरे पास आपको किट मिल जाएगी। और मेरे पास नए नए ऑफर चलते रहते हैं, जैसे ये किट है, किट के साथ नए नए ऑफर चलते रहते हैं। जैसे अभी इसमें 5 आइटम ऑफर में चल रहे हैं। तो दोस्तों, अगर आप किट परचेस करना चाहते हैं तो मेरे से परचेस कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, मेरे पास कैश ऑन डिलीवरी की कोई भी सुविधा उपलब्ध नहीं है। मैं इसलिए वीडियो के स्टार्टिंग में बता दे रहा हूँ क्योंकि ताकि मेरे जो ओल्ड वीडियो बने हुए हैं उसमें मैंने कैश ऑन डिलीवरी पहले रखा था, तो उसको देख के काफी लोग मैसेज करते हैं कि कैश ऑन डिलीवरी चाहिए। तो मेरे पास कैश ऑन डिलीवरी अब नहीं होता है, मेरे पास पूरा पेमेंट पहले करना पड़ता है। बाकी मेरे पास हर टाइम नए ऑफर रहते हैं। जैसे अभी नवरात्रि ऑफर था और अभी जो दिवाली ऑफर निकाला है मैंने हब मोटर किट के साथ, और छुट्टी मोटर जो है पीएमडीसी मोटर किट के साथ भी एक ऑफर मैंने निकाला है। तो वो नेक्स्ट वीडियो, वो वाला मैं वीडियो 1-2 दिन में अपलोड करने वाला हूँ। तो दोस्तों, ये अभी 36 वोल्ट हब मोटर के साथ मैंने ऑफर निकाला है। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि मैं जीके कंपनी से एथोराइज डीलर, ये मेरी शीट है, आप देख पा रहे हैं। और काफी सारे लोग जो है फेक प्रोडक्ट चला रहे हैं जीके कंपनी के नाम से ही, सेम आइटम देके, और चाइना वाली किट को जीके बना के काफी लोग बेच रहे हैं। तो दोस्तों, इन सब चीजों से आप सतर्क रहें क्योंकि एक इंडिया की हमारी ये प्रॉब्लम है कि जो भी रहता है आदमी कम में सर्च करने की कोशिश करता है कि कम में मिल जाए। तो दोस्तों, मैं आपको ये चीज बता दूं, यूट्यूब पे काफी सारे ऐसे वीडियो डाले जा रहे हैं जिसमें आपको दिखाया जा रहा है जीके की किट, आपको सामने दिखाई जाती है जीके की किट, मगर अगर आप ऑर्डर करते हैं उसको वो मिलती है आपको चाइना की किट है। तो ये सब इश्यूज बहुत है। तो दोस्तों, ये आपने देख लिया, ये मेरा एथोराइज डीलर, ये जीके कंपनी से है। ठीक है दोस्तों, तो ये जीके कंपनी से मैं एथोराइज डीलर हूँ। तो ये देख पा रहे हैं, ये मेरे पापा का नाम है युधिष्ठिर कुमार बालानी। ठीक है दोस्तों, मेरे पापा के नाम से चलता है। तो दोस्तों, मैं आपको दिखाऊंगा इसके साथ क्या क्या मिलने वाला है। तो दोस्तों, ऑनलाइन अगर आप अमेजोन वगैरह से लेते हैं तो उससे भी कम में मेरे पास आपको मिल जाएगा और ऑफर के साथ मिलेगा। अगर आप ऑनलाइन लेते हैं तो ऑनलाइन में आपको फिर मिल जाता है, मगर आपको ऑफर वगैरह आइटम नहीं मिलते हैं। ठीक है दोस्तों, तो मेरे पास जो मिलेंगे ऑफर के साथ मिलेंगे। और दूसरी बात, अगर आप ऑनलाइन परचेस करते हैं तो आपको एक सबसे बड़ा इशू होता है कि गारंटी आपको नहीं मिलती है कोई। ठीक है दोस्तों, तो काफी लोगों का ये इशू आया और मेरे पास लोग मैसेज करते हैं, वो लोग मंगवा लेते हैं अमेजोन या फ्लिपकार्ट से, और उसके बाद अगर उनके पास कोई फॉल्ट आता है तो मेरे को मैसेज करते हैं। मैसेज तो ठीक है, मैसेज करते हैं, मगर कुछ लोग इतने कॉल करते हैं कि मेरी हालत खराब हो जाती है कॉल काट के। तो मैं जो भी ऑनलाइन परचेस करते हैं तो उनसे उनको मैं कोई भी हेल्प नहीं करने वाला हूँ। अगर आप मेरे से किट परचेस करते हो, कोई प्रॉब्लम आती है तो मैं बैठा हूँ, कोई इशू नहीं, और जो भी फॉल्ट आता है तो मैं आपको सॉल्यूशन कर दूंगा। ठीक है दोस्तों, तो मैं आपको ये चीज क्लियर कर दूं, अगर आप ऑनलाइन लेते हैं तो उसमें आपको अगर कोई भी फॉल्ट आता है तो आपको कोई भी कंप्लेन का सॉल्यूशन नहीं होता ऑनलाइन से। ठीक है दोस्तों, कहाँ आप ढूंढोगे, कौन से डीलर से आपने लिया है, क्या है, कैसा, ये सब वगैरह वगैरह ऐसे कोई इश्यूज आते हैं। अगर आप मेरे से परचेस करते हैं ऑनलाइन में आपको एक फैसिलिटी सिर्फ रहती है कि कैश ऑन डिलीवरी मिल जाता है। मेरे पास कैश ऑन डिलीवरी की फैसिलिटी नहीं है, बस इतना सा फर्क है। बाकी आपने मेरा ये देख लिया सर्टिफिकेट कि ये मैं एथोराइज डीलर हूँ अपना जीके कंपनी से। ठीक है दोस्तों, तो मैं आपको दिखाता हूँ इसमें क्या क्या मिलने वाला है। और दोस्तों, जैसे ये किट है, किट के साथ जो 36 वॉट 250 वॉट की किट है, इसके साथ जो मोटर होती है, मोटर की और कंट्रोलर की 6 महीने की गारंटी रहती है। ठीक है दोस्तों, वारंटी रहती है, सॉरी, मोटर की और अपना कंट्रोलर की 6 महीने की वारंटी रहती है। और दोस्तों, ये जो बैटरी है इसके साथ मैं आज जो रेट बताऊंगा आपको, बैटरी के साथ बताऊंगा। ठीक है दोस्तों, जो इस बैटरी की जो है ये 1 साल की वारंटी रहती है अगर आप ये किट परचेस करते हैं। ये भी जीके कंपनी 36 वोल्ट 7.5 एम्पीयर में ये बैटरी है। तो दोस्तों, इसको टोटल में बताऊंगा कितने का क्या पड़ने वाला है, ऑफर में क्या क्या मिलने वाला है। तो दोस्तों, बने रहे वीडियो के साथ। ठीक है दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आता हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें और दोस्तों में, अपने रिलेटिव में आप शेयर कर सकते हैं, क्योंकि मेरे बहुत सारे ऐसे वीडियोस मेरे आप चैनल पर देख सकते हैं जो मैंने बहुत सारे नए नए प्रोजेक्ट बनाए हैं।
और मैंने एक रॉयल एनफील्ड का कॉपी वर्जन बनाया है जो बाइसाइकिल में है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ऐसा वीडियो अगर आप देखना है तो मेरे वीडियो की लास्ट में आपको साइड में थंबनेल मिल जाएंगे, आप क्लिक करके देख सकते हैं। बहुत सारे वीडियो मेरे चैनल पर बने हुए हैं। ठीक है दोस्तों, तो ज्यादा देर नहीं करते हैं, दिखाते हैं आपको अनबॉक्सिंग करते कि क्या क्या मिलने वाला है, ऑफर में क्या मिलने वाला है। सबसे पहले मैं वो दिखाऊंगा, उसके बाद दिखाऊंगा आपको किट में साथ में क्या क्या मिलता है। ठीक है दोस्तों, बने रहे वीडियो के साथ, वीडियो को बिल्कुल स्किप ना करें ताकि कोई भी जानकारी आपसे मिस हो जाए। बाकी आपको अगर किट लेना हो तो मेरा व्हाट्सएप नंबर आपको ऊपर दिख रहा है, तो आप मेरे व्हाट्सएप पर मैसेज करके आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। कॉलिंग के लिए ये नंबर नहीं है, कॉल करने के लिए ये नंबर नहीं है, सिर्फ व्हाट्सएप पर आप मैसेज कर सकते हैं। ठीक है, व्हाट्सएप पर आपको पूरी डिटेल मिल जाएगी क्या कितने का है। मेरे पास ऑफर चेंज होते रहते हैं, प्राइस भी अप डाउन होता रहता है, ऑफर चेंजेस होते रहते हैं, कभी कुछ आइटम ऑफर में रहता है, कभी कुछ आइटम ऑफर में रहता है। तो इसलिए व्हाट्सएप पर मैसेज करना आपको ज्यादा बेटर रहेगा, उसमें आपको इश्यू नहीं होगा। ठीक है दोस्तों, ये चल रहा है दिवाली का ऑफर, तो बने रहे वीडियो के साथ, दिखाता हूँ अनबॉक्सिंग करके कि क्या क्या मिलने वाला है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको दिखाएंगे कि आपको ऑफर में क्या क्या मिलने वाला है। तो दोस्तों सबसे पहले दिखाता हूँ कि ऑफर में क्या क्या मिलने वाला है। तो दोस्तों इस बार मेरे पास 5 आइटम ऑफर में है। सबसे पहले है ये टिल लाइट, जो आपको साइकिल के पीछे आप लगा के इसको पीछे लाइट जैसे ही आप नाइट के टाइम पे चलते हैं तो ये इसमें 5 प्रोग्राम है, अलग अलग टाइप का इसमें ब्लिंकिंग होता है। तो ये सबसे पहला ऑफर है। सेकेंड आइटम दिखाऊंगा आपको मैं दोस्तों, ये है स्पीडोमीटर। तो दोस्तों स्पीडोमीटर आपको बाइसाइकिल में स्पीड टेस्ट करने के लिए बहुत काम आता है कि आपका कितना आपका स्पीड है, कितना किलोमीटर चल चुका है। तो स्पीड कितना चल चुका है ये आपको समझ में आ जाएगा स्पीडोमीटर से। उसके बाद दोस्तों दिखाऊंगा मैं आपको, ये है कन्वर्टर, जो ये है 48 वोल्ट से 12 वोल्ट में कन्वर्ट करता है, 48 वोल्ट से 36 वोल्ट से और 24 वोल्ट से ये 12 वोल्ट में कन्वर्ट करता है। तो दोस्तों ये भी आपको साथ में मिल जाएगा, और ये आपको किस चीज़ के काम आने वाला है तो दोस्तों उसका भी मैं आपको सॉल्यूशन बताता हूँ। तो दोस्तों ये है इसकी LED लाइट जो आपको ये ऑफर में मिलने वाली है। तो ये 3 आइटम हो गए, ये चौथा आइटम है, ये जो LED लाइट आपको ऑफर में मिल जाएगी। तो इसको साइकिल में आप लगा के आगे और इस कन्वर्टर की मदद से आप इसको ऑपरेट कर सकते हैं, क्योंकि ये 12 वोल्ट से ऑपरेट होती है। तो इसको आप यूज़ करके आप इस लाइट को लगा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो चौथा आइटम हो गया ये, और 5वां आइटम हो गया दोस्तों ये वोल्टेज मीटर। तो दोस्तों ये है DC वोल्टेज मीटर, आप इसमें चेक कर सकते हैं कि कितना मेरे साइकिल में वोल्टेज है। ठीक है दोस्तों, तो ये आपको बहुत काम आने वाला है, बहुत काम आने वाली चीज़ है। तो ये वोल्टेज मीटर आपको ये मिल जाएगा। तो दोस्तों टोटल है 5 आइटम ऑफर में, तो ये आपको इसके साथ मिलने वाले हैं ऑफर। और उसके बाद दिखाऊंगा दोस्तों कि आपको किट में क्या क्या मिलने वाला है। तो दोस्तों इसको हम कर देते हैं साइड, और आपको दिखाता हूँ मैं किट में आपको क्या क्या मिलने वाला है। तो दोस्तों इसको करते हैं किट की अनबॉक्सिंग। दोस्तों देख पा रहे हैं आप, किट की हम अनबॉक्सिंग करते हैं, उसके बाद आपको दिखाते हैं किट के साथ साथ क्या क्या आता है। दोस्तों अगर आप कम प्राइस की अगर आप किट चाहते हैं तो बिल्कुल ये आपका वीडियो कोई काम का नहीं है, क्योंकि ये जो GK कंपनी एक ब्रांड है। अगर ब्रांडेड चीज़ अगर आप यूज़ करते हैं तो बहुत अच्छी बात है। और कई जैसे मार्केट में सस्ते कपड़े भी मिलते हैं, तो सस्ती चीज़ें भी मिलती हैं। तो ये दोस्तों ये है ब्रांड की लिस्ट में आता है, इसमें आपको गारंटी वारंटी मिल जाती है। जैसे मार्केट में कुछ सस्ते प्रोडक्ट चल रहे हैं मगर उसमें गारंटी वारंटी आपको बिल्कुल भी नहीं मिलती है, तो ये इशू आते हैं। तो दोस्तों सबसे पहला है ये हब मोटर। तो दोस्तों ये है GK कंपनी का हब मोटर, आप देख पा रहे हैं ये 36 वोल्ट 250 वोल्ट का ये किट है। तो दोस्तों ये है इसकी फ्री व्हील की ग्रिप। तो दोस्तों सबसे पहले ये फ्री व्हील की ग्रिप है, इसको आप लगा के इसमें फ्री व्हील लगा के आप यूज़ कर सकते हैं चेन। और ये इसका जो ये साइड है ये आपका डिस्क ब्रेक के लिए है। अगर आप डिस्क ब्रेक यूज़ करना चाहते हैं तो इसमें आपका ये डिस्क ब्रेक माउंट हो जाएगा, और साइकिल में आप मशीन लगा के डिस्क ब्रेक की आप चला सकते हैं। इसमें डिस्क ब्रेक की प्लेट लग जाएगी, इसमें ये होल रहते हैं, इसमें आप लगा के डिस्क ब्रेक यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों ये है बिल्ड क्वालिटी का GK कंपनी का 36 वोल्ट 250 वोल्ट का हब मोटर, और काफ़ी इसकी अच्छी क्वालिटी है। और इसमें आपको गारंटी मिल जाती है 6 महीने की आपको मोटर में। ठीक है दोस्तों, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ सबसे अच्छी चीज़ जो होती है। एक बहुत ज़्यादा इशू आता है किट में कि कंट्रोलर कहाँ पे रखा जाए। तो दोस्तों ये है कंट्रोलर बॉक्स। तो दोस्तों आप देख पा रहे हैं ये कंट्रोलर बॉक्स है, इसमें आप कंट्रोलर रख के और इसको साइकिल में आप सिंपली आप माउंट कर सकते हैं। इसके पीछे के क्लैंप मिल जाते हैं आपको, तो इसको आप माउंट करके आप कंट्रोलर लगा सकते हैं। इसके अंदर ये आपको क्लैंप भी मिल जाएंगे, इसमें स्क्रू भी मिल जाएंगे कंट्रोलर और बैटरी माउंट करने के लिए। ठीक है दोस्तों, तो ये एक बहुत अच्छी चीज़ है। और दोस्तों थर्ड आइटम है किट में कि आपका डिजिटल थ्रॉटल। तो दोस्तों डिजिटल थ्रॉटल जो होता है वो आपको बैटरी चेक करने के लिए बहुत काम आता है, और इसमें इग्निशन भी आपको थ्रॉटल में ही मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, इग्निशन भी थ्रॉटल के अंदर रहता है, और आपका थ्रॉटल भी डिजिटल है। आप देख पा रहे हैं ये जो डिजिटल थ्रॉटल है इसमें बैटरी इंडिकेशन दिखाता है कि आपकी साइकिल में बैटरी कितनी बची है, और ये है
इसका इग्निशन, तो इग्निशन आपको थ्रॉटल के साथ मिल जाएगा, इसकी ये लेफ्ट ग्रिप आपको मिल जाएगी। तो ये बहुत अच्छी बात है इस हब मोटर किट में। और दोस्तों सबसे बड़ी अच्छी बात है कि ये जो किट है पूरा ये वाटरप्रूफ है। तो दोस्तों जो ये आप ब्रेक लीवर देख रहे हैं, ब्रेक लीवर ये भी आपको साइकिल में मोटर ऑटो कट करने के लिए काम आते हैं। ठीक है दोस्तों, तो जिसके ये आप प्लग देख रहे हैं ये पूरे वाटरप्रूफ है। जब भी आप कनेक्शन करेंगे तो पूरा ये वाटरप्रूफ कनेक्शन होता है दोस्तों, आप देख पा रहे हैं। और जैसे अभी मार्केट में जो मिल रहा है किट हब मोटर चाहे PMDC मोटर, वो पूरे वाटरप्रूफ नहीं है, क्योंकि उसमें जो लूम वायर नहीं आता है पहला बात, और उसमें पानी जाने से ख़राब होने की चांसेस बहुत रहती है। तो मैं आपको लूम वायर दिखा देता हूँ। ठीक है दोस्तों, तो आप ये लूम वायर देख पा रहे हैं, ये लूम वायर जो है ये वाटरप्रूफ है। ये वाले जो हिस्से हैं ये तीनों हिस्से जो आपके थ्रॉटल और ब्रेक लगेंगे तो ये पूरा वाटरप्रूफ हो जाता है। और आगे से जो ये कनेक्शन है ये आपको कंट्रोलर बॉक्स के अंदर रखना पड़ता है। तो ये पूरा मतलब किट आपका वाटरप्रूफ कनेक्शन है, इसमें पानी आने जाने का कोई चांसेस नहीं रहता और पानी की कोई प्रॉब्लम नहीं आती। तो दोस्तों उसके बाद आता है ये पैडल असिस्ट। तो ये पैडल असिस्ट है, ये 12 मैग्नेट का पैडल असिस्ट है और ये राइट और लेफ्ट साइड दोनों लगा सकते हैं। पैडल असिस्ट की मदद से आप एक तो साइकिल में एक्सरसाइज सिंपली कर सकते हैं। जैसे अगर आप काफ़ी लोग साइकिल रनिंग के हिसाब से चलाते हैं, एक्सरसाइज के हिसाब से, तो उसके लिए बहुत अच्छी चीज़ है। पैडल असिस्ट लगा रहता है तो आपको पूरा शरीर का पावर नहीं देना पड़ता है, थोड़ा बहुत आपके शरीर का पावर लगता है, बाकी मोटर पूरी काम करती है। ठीक है दोस्तों, तो ये हो गया, ये आपका पैडल असिस्ट आपको किसी भी हब मोटर किट में नहीं मिलता है, ये 12 मैग्नेट वाला नहीं मिलता है। ठीक है दोस्तों, जो सस्ती किट होती है। तो उसके बाद दोस्तों दिखाता हूँ, ये स्पोक मिल जाएंगे आपको, स्पोक और इसकी ये क्लिप मिल जाएंगे जो ये साइकिल में रिम में लगते हैं, ये स्पोक और आपको क्लिप मिल जाएंगे। तो दोस्तों उसके बाद दोस्तों मिल जाएंगे ये आपको ये कंट्रोलर 36 वोल्ट 250 वोल्ट का कंट्रोलर है, आप देख पा रहे हैं जीके कंपनी का 36 वोल्ट 250 वोल्ट का कंट्रोलर है। ठीक है दोस्तों, और इसमें आपको सब लिखा हुआ मिल जाएगा। ये मोटर का वायर है, तो ये जैसे ग्रीन रेड और ये ब्लैक और ब्लू जो है ये सब मोटर के हैं, और ब्लैक और रेड जो है ये आपका आउटपुट का है, ये जो आपको 36 वोल्ट बैटरी से आपको करंट देना है आगे। और दोस्तों उसके बाद आपको दिखाता हूँ, इसमें आपको पूरे सॉकेट मिल जाएंगे और उसमें सब में लिखा हुआ मिल जाएगा कि आपका क्या किस है। जैसे ये है, इसमें पास लिखा हुआ है, तो ये हो गया पैडल असिस्ट का, जो ये है ब्लैक रेड और ब्लू वायर, तो ये पैडल असिस्ट का है। और ये है दोस्तों, ये आप देख पा रहे हैं, ये है मोटर हॉल सेंसर, जो मोटर में हॉल सेंसर के वायर रहते हैं 5, उसका सॉकेट के लिए है। उसके बाद दोस्तों दिखा देता हूँ मैं आपको स्पेयर पार्ट्स। ये स्पेयर पार्ट्स जैसे अगर आपको अलग से अगर आपको वोल्टेज निकालना हो तो स्पेयर पावर के लिए बढ़िया है, इससे आप कन्वर्टर का भी कनेक्शन कर सकते हैं। तो दोस्तों ये है एक आपका लाइट का स्विच, तो इसका लाइट का कैसे स्विच है ये मुझे थोड़ा आइडिया नहीं है। ठीक है दोस्तों, वाइट और लाइट का स्विच है। उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों, उसके बाद आ जाता है ब्रेक लाइट। तो ब्रेक लाइट का भी इसमें स्विच दिया हुआ है कि ब्रेक लाइट अगर आपके पास है 36 वोल्ट की तो इससे आप ऑपरेट कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, उसके बाद आपका ये वायर है, ये स्पेशल, इसमें कुछ लिखा नहीं हुआ है तो इस वायर का तो मुझे कंफर्म नहीं है। बाकी ये हो गया मोटर हॉल सेंसर का, और आपका ये हो गया थ्रॉटल का, जो आगे थ्रॉटल और ब्रेक में जाएगा। तो ये जो हॉल सेंसर है ये मोटर और थ्रॉटल में जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो ये पूरे कनेक्शन है इस जीके के कंट्रोलर के। तो काफ़ी अच्छी क्वालिटी का वाटरप्रूफ कंट्रोलर है, आप देख पा रहे हैं। ये इसका कंट्रोलर ये पूरा रबड़ लगा हुआ है, इसके अंदर भी पानी जाने का कोई चांसेस नहीं रहता, लूम वायर में भी पानी जाने का कोई चांसेस नहीं रहता। अगर आप ब्रांडेड चीज़ लेना चाहते हैं तो आप हब मोटर जीके की ले सकते हैं। अगर आप सस्ता ही सिर्फ सर्च कर रहे हैं, सस्ता ही पसंद करते हैं, तो आपको मार्केट में बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी, मगर सस्ता का काम ऐसा रहता है, चले तो चांद तक, नहीं तो फिर शाम तक, आपको तो पता ही है। अगर चल गया तो चल गया, नहीं तो फिर पड़ा है तो कोई गारंटी वारंटी तो रहती नहीं है, आप किसी को रिटर्न तो कर नहीं सकते हो। सस्ते का ये चीज़ रहता है। तो दोस्तों ये किट हो गया और इसके साथ चार्जर है। तो दोस्तों चार्जर में मैं आपको दिखा देता हूँ। चार्जर ये 36 वोल्ट का लिथियम आयन चार्जर है। ठीक है दोस्तों, तो ये 36 वोल्ट का जीके कंपनी का लिथियम चार्जर, 36 वोल्ट 2 एम्पियर का लिथियम चार्जर है। तो दोस्तों ये चार्जर आपको लिथियम बैटरी चार्ज करने के लिए काम आने वाला है। तो दोस्तों ये भी आपको इसके साथ मिल जाएगा। मैं टोटल बैटरी के साथ प्राइस बताऊंगा, अगर आप अलग अलग से लेते हैं तो थोड़ा महंगा पड़ सकता है। अगर आप तीनों आइटम साथ में लेते हैं तो आपको ये सस्ता पड़ने वाला है। ऑफर के आइटम आपने देख लिए पहले, उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा ये बैटरी आपको कैसे, ये 36 वोल्ट 7.5 एम्पियर की बैटरी है। इसका माइलेज करीबन 30 से 40 किलोमीटर पर चार्जिंग में रहता है इसका माइलेज। अगर आप एक चार्ज में 30 से 40 किलोमीटर का इसका माइलेज रहता है। और इसमें जीके कंपनी की छोटी बैटरी भी आपको मिल जाएगी, मगर मेरे पास अभी अवेलेबल नहीं है, और नेक्स्ट वीडियो में आपको उसका भी वीडियो मैं दिखा दूंगा। तो दोस्तों ये हार्ड केस में आप बैटरी है, आप देख पा रहे हैं। और इसके साथ जो ये है,
ये चार्जिंग का कनेक्शन है, चार्जिंग पोर्ट। ठीक है दोस्तों, चार्जिंग पोर्ट के साथ अगर आप इसमें चाबी का कनेक्शन रहता है, इसको सिंपली आपको इसको खोलना है। आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों इसका ये लॉक जो खुला हुआ है इसको स्लाइड करते हैं। स्लाइड करने के बाद इसको साइकिल में इसको सिंपली आपको साइकिल के अंदर इसमें माउंट करना है। इसमें स्क्रू लग जाते हैं इसके अंदर, ये आप स्क्रू लगा के इसको माउंट कर सकते हैं साइकिल में। उसके बाद इसको आपको सिंपली लॉक करना है। ऐसे आप डाल के इसमें इसको आप लॉक कर सकते हैं। जैसे ही आप ये लॉक करेंगे तो ये लॉक यहाँ पे जो है फंस जाता है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ दोस्तों, थोड़ा इसका ये चढ़ने में दिक्कत हो रहा है, तो ये सिंपली इसका लॉक लग जाता है यहाँ पे। तो दोस्तों ये आपका लॉक यहाँ पे टाइट हो जाता है। तो जैसे ही आप लॉक कर देते हैं तो आपकी ये बैटरी कोई निकाल नहीं सकता है। जब भी आपको घर में जाके आपको चार्ज लगानी हो तो इस बैटरी को आप घर में ले जाके आप चार्ज लगा सकते हैं। चार्जिंग पॉइंट ये इसका है और इसमें आप बटन दबा के इसमें बैटरी का आप देख सकते हैं, ये बैटरी आपको दिखा रहा है इसमें। ठीक है दोस्तों, तो ये पूरा इसमें आपको हार्ड केस के साथ ये बैटरी मिल जाता है। ठीक है दोस्तों, तो देख लिया आपने, इतने सारे आइटम आपको मिलने वाले हैं। अब करते हैं इसकी कीमत की बात। मिलने वाला है और ये है जेके कंपनी का प्रोडक्ट। तो दोस्तों इसमें देखा, जैसा कि आपने देखा कि 5 आइटम ऑफर में मिलने वाले हैं। तो दोस्तों ये चल रहा है दिवाली ऑफर। और दोस्तों इसकी कीमत क्या है मैं आपको बता देता हूँ। अगर आप बैटरी के साथ लेते हैं, चार्जर के साथ लेते हैं पूरी किट, तो ये पड़ने वाली है आपको 18,000 रुपए में विद शिपिंग चार्ज। और दोस्तों इसमें आपको कोई भी एक्स्ट्रा चार्ज नहीं देना पड़ता है, आपको ना कोरियर का चार्ज देना पड़ता है। कोरियर चार्ज मेरा फ्री चल रहा है, फ्री शिपिंग चल रहा है। तो अभी जो इसका प्राइस चल रहा है ये 18,000 रुपए का है। बैटरी के साथ 7.5 एम्पीयर की 36.7.5 एम्पीयर की बैटरी के साथ 1 साल की इसमें वारंटी है बैटरी की। और मोटर और कंट्रोलर इसकी 6 महीने की वारंटी रहती है। अगर आप कोई भी इशू आता है तो इसको आपका रिपेयर हो गया, रिप्लेस हो गया, आपको मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, और बैटरी में वारंटी रहती है, अगर कोई भी इशू आता है तो आपको ये रिपेयर होगी मिलेगी। तो दोस्तों मेरे पास जो है कैश ऑन डिलीवरी की कोई भी सुविधा उपलब्ध नहीं है। अगर आपको किट चाहिए, अगर आपको कैश ऑन डिलीवरी चाहिए तो आप बिल्कुल अमेजोन या फ्लिपकार्ट पर आप ले सकते हैं। बाकी मेरे पास कैश ऑन डिलीवरी नहीं रहता है। कैश ऑन डिलीवरी की जगह मेरे पास ऑफर रहते हैं। अगर आप ये ऑफर ही सिर्फ अगर मार्केट से आप परचेस करते हैं तो मैं आपको बता देता हूँ क्या क्या प्राइस के मिलते हैं। तो दोस्तों ये स्पीडोमीटर आपको मिलेगा मार्केट में 300 रुपए का। और दोस्तों अगर आप ये वाला टेल लाइट देखते हैं तो टेल लाइट ये करीबन 250 रुपए की आती है। अगर आप ऑनलाइन भी आप सर्च कर सकते हैं। ठीक दोस्तों, तो ये आपको कन्वर्टर जो है, ये कन्वर्टर 300 से 350 रुपए का आपका मिलता है ऑनलाइन। ठीक है दोस्तों, और ये आपको जो एक वोल्टेज मीटर है, ये वोल्टेज मीटर आपको ऑनलाइन में नहीं मिलेगा क्योंकि ये डीसी वोल्टेज मीटर है। अगर एसी वोल्टेज मीटर आपको देखेंगे भी ऑनलाइन में, पर डीसी वोल्टेज मीटर आपको नहीं मिलता है ऑनलाइन में कहीं पे भी। तो दोस्तों ये सब आइटम आपको, अगर आप सिर्फ इन्हीं आइटम का सिर्फ अगर आप प्राइस लगाएंगे तो आपको बहुत महंगा पड़ जाता है। मैं आपको बता देता हूँ, ये है एलईडी लाइट, ये भी 9 एलईडी लाइट है। इसकी रोशनी काफी तेज रहती है। अगर आप ऑफर की चीजें देखें तो मैं आपको हिसाब लगा के बता देता हूँ। तो ये 300 रुपए का हो गया, ये 350 का हो गया, 750 प्लस आपका ये 400 का मान के चलिए क्योंकि आपको मार्केट में मिलने नहीं वाला है। ये हो गया 750 प्लस आपका करीबन ये 1150 रुपए, और ये हो गया 250 रुपए का। तो 250 रुपए के हिसाब से आपका मान के चलिए 1150 और 250 1200 और करीबन 1400 रुपए का। और ये करीबन आप मान के